इन पंछियों की आवाजें बहुत ही ज्यादा खतरनाक और डरावनी है। नंबर 1, लाफिंग कुकाबुर्रा। इसकी आवाज ऐसी है मानो कोई चुड़ैल हंस रही है। ये रही इसकी आवाज। नंबर 2, लून। इसकी आवाज अगर कोई जंगल में रात को सुन ले तो सोचो उसका क्या होगा। नंबर 3, सुबिल। ये जब भी अपना मुंह खोलता है तो ऐसा लगता है कि मानो कोई AK-47 चला रहा हो। ये रही इसकी आवाज। और ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए।